ये हैं दो कूल गैजेट्स जिन्हें मैंने ऑनलाइन खरीदा है। नंबर 1 है ये फ्लाई नोवा प्रो, जिसके साथ तो ये छोटू सा रिमोट भी आता है और इस बटन को दबाने से ये ऑन होती है। और जब मैंने इसे इसके रिमोट से चलाया तो ये काम ही नहीं कर रहा था, और जब मैंने इसे चार्जिंग पे लगाया तो ये चार्ज भी नहीं हो रहा था। यार मेरी ये उड़ने वाली गेंद तो काम ही नहीं कर रही है, मतलब पैसा बर्बाद पे। और नेक्स्ट है ये मैजिक ब्रेसलेट, जिसको ऐसे तोड़ने से ये ग्लो करने लगती है। ओह, और अंधेरे में तो ये स्टिक बहुत कूल लग रही है। और इन्हें ऐसे फोल्ड करके ब्रेसलेट बना सकते हैं। तो ऐसे ही गैजेट्स की वीडियो के लिए सब्सक्राइब टू टेक एफसी।